بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في كلامه المجيد: ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. میرے محترم معزز دینی ملی بھائیو، بزرگوں اور دوستو، اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے احسان سے ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کو سن رہے ہیں پچھلے کئی خطبوں سے. انشاءاللہ اسی سلسلے کی آج 16ویں کڑی آپ کے سامنے پیش کی جائے گی. پچھلے خطبہ میں بات آئی کہ جنگ بدر کے دن کیا کیا ہوا، ابو جہل کتنی بے رحمی سے قتل کیا گیا، دو بچوں نے کیسے اس کو قتل کیا. میرے محترم بھائیو، اس کے بعد عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں میدان جنگ میں چل رہا تھا، میدان جنگ میں میرا گزر ہوا تو میں نے دیکھا امیہ بن خلف، جس سے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کی دوستی تھی اور بہت گہری دوستی تھی مکے کے اندر. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں اس کے پاس سے گزرا، وہ اپنے بیٹے علی کا ہاتھ پکڑ کے کھڑا تھا، میں اپنے اوپر کچھ زرہیں مشرکوں سے چھین کر لادے ہوئے جا رہا تھا کہ چلو یہی میرے کام آئے گا، اتنی زرہیں مل گئی ہیں یہ کم نہیں ہے. امیہ بن خلف نے دیکھا تو کہا: اے عبد الرحمن، یہ کیا لادے ہو، یہ زرہیں لادے ہو، کیا تمہیں اس سے مہنگی چیز نہیں چاہیے، کیا تمہیں دودھ نہیں چاہیے، دودھے اونٹنیاں نہیں چاہیے، اگر تمہیں چاہیے تو ان زرہوں کو پھینک دو اور ہم دونوں کو قید کر لو. سرنڈر کر دیا اپنے آپ کو، کہا اگر تم ہمیں قید کرو گے تو فدیہ میں اس سے کہیں زیادہ تمہارا فائدہ ہوگا. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مشہور تاجر، انہوں نے زرہیں پھینک دی اور دونوں کو اپنا قیدی بنا لیا. آگے چلنے لگے. امیہ کہتا ہے کہ آج کے دن جیسا منظر میں نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا، اور بھلا بتاؤ اس شخص کے بارے میں وہ کون تھا جو اپنے سینے پہ شتر مرغ کا پر لگا کر لڑ رہا تھا. عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے امیہ، وہ حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے
उमैया ने कहा कि इसी शख्स ने हम तमाम का यह हाल किया है, इसी शख्स ने हमारी दुर्गत बनाई है। मेरे मुहतरम भाइयों, अब्दुर्रहमान रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं उसको लेकर आगे चल रहा था, इतने में बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु की नजर उस पर पड़ी। आपको याद होगा, पहले बयान किया जा चुका है कि बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को इब्तदाई दौर में उमैया बिन खल्फ ने कैसी कैसी तकलीफें पहुंचाई थी। जो तकलीफें जानवर नहीं बर्दाश्त कर सकते, वो तकलीफें बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम के खातिर बर्दाश्त किया। भला उसको ऐसी हालत में देखकर बिलाल कैसे खामोश रह सकते थे। बिलाल चीख पड़े कि इन नजा, कहने लगे कि मैं नहीं बचूंगा अगर ये बचेगा, या ये रहेगा या मैं रहूंगा। अब्दुर्रहमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं बिलाल, ये मेरा कैदी है, मैं इसे पकड़ के ले जा रहा हूं। बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक जिस तरह से एक पागल होता है, कुछ भी उसके समझ में बात नहीं आती है, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिला खौफ यही कहते जा रहे हैं, ला नजऊ तो इन नजा, या तो मैं रहूंगा या तो ये रहेगा। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु समझाने की कोशिश कर रहे हैं, उतने में बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने गुहार लगा दी, कहा या अंसार अल्लाह रसूल कुफ्र उमैया बिन खल्फ ला नजऊ तो इन नजा, कहा ए अल्लाह के मददगार, ए अंसार मेरी मदद करो, और यही है काफिरों का सरकशों का सरगना, अगर ये रहेगा तो मैं नहीं रहूंगा, अगर मैं रहूंगा तो ये नहीं रहेगा। तमाम अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि तमाम लोगों ने मुझे कंगन की तरह घेर लिया, चारों तरफ से मुझे घेर लिया, मैं उन दोनों बाप बेटों के साथ में हूं। इतने में किसी ने उसके बेटे अली पर ऐसा वार किया कि उसका पैर कट गया। जब वह पैर कटा, उमैया ने ऐसी आवाज से आवाज निकाली, ऐसी आवाज से वो चीखा, कहते हैं मैंने ऐसी चीख अपनी जिंदगी में कभी नहीं सुनी थी। मेरे मुहतरम भाइयों, उधर अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं उन दोनों को लेकर उनके ऊपर बैठ गया ताकि उनकी जान की हिफाजत हो, लेकिन मैंने देखा कि मोमिनों की, मुसलमानों की तलवारें मेरे अंदर से उन दोनों का टुकड़ा टुकड़ा करके रख दिया, हलाक कर दिया उन दोनों को। और अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे, फकाना यकूल अब्दुर्रहमान बिन औफ यरहमुल्लाहु बिलालन ज़हबत अदराई व फजअनी बिअसीरी, अल्लाह रब्बुल आलमीन बिलाल पर रहम करे, बिलाल पर अल्लाह ताला रहमत नाजिल करे, जिसकी वजह से मेरी जरहें भी गई और उसने मेरे कैदियों के बारे में मुझे तड़पा दिया। मेरे मोहतरम भाइयों, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उमैया बिन खल्फ को कत्ल कराया। उसके बाद उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सगे मामू आस बिन हिशाम बिन मुगीरा जंग में थे, मुशरिकों की तरफ थे, उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनका सर कलम कर दिया। सगे मामू थे, राबत का लिहाज नहीं किया। और उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मदीना पहुंचते हैं, देखते हैं कि अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कैद करके बांधे हुए हैं, उनसे कहा कि ऐ अब्बास, वल्लाह अगर आप इस्लाम कबूल कर लें तो मेरे नजदीक में मुझे उससे ज्यादा खुशी होगी कि जितनी खुशी मुझे मेरे बाप खत्ताब के इस्लाम कबूल करने से होगी, और ये इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि आप इस्लाम कबूल करें, इसलिए और किसी वजह से नहीं। मेरे मोहतरम भाइयों, उसी जंग में एक और वाकया पेश आया, दिल को दहला देने वाला वाकया। उकाशा बिन महसन रजी अल्लाह ताला अन्हु, आपने इस सहाबी का नाम बार बार सुना होगा, वो मशहूर हदीस कि 70,000 लोग बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में जाएंगे, उन्हीं में से ये हैं उकाशा बिन महसन रजी अल्लाह ताला अन्हु,
जिन्होंने जिनको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भरी मजलिस में जन्नत की बशारत दी थी कि अंता मिनहुम ऐ वकाशा तुम उन्हीं में से हो। यही वकाशा बिन हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं, कहते हैं अल्लाह के रसूल मैं लड़ रहा था, मैंने कई लोगों को कत्ल किया, मेरी तलवार टूट गई है, अब मैं क्या करूं, मेरे पास तलवार नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो वहां पे लकड़ी का एक पट्टा पड़ा हुआ था, उठा के दिया, कहा या वकाशा फकातिल बिहादा, ऐ वकाशा इसके जरिए से तुम जंग करो, इसके जरिए से तुम जिहाद करो। वो लकड़ी का एक टुकड़ा उठाते हैं और वकाशा रजी अल्लाह तआला अन्हु हवा में फेरते हैं, उसको चमचमाती हुई तलवार बन जाती है वो लकड़ी अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से, और उस तलवार से फकातला बिही हत्ता फतह अल्लाह तआला अल मुस्लिमीन, और उस तलवार से लड़ते रहे यहां तक कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जंगे बद्र में मुसलमानों को कामयाबी और कामरानी से नवाजा। और ये तलवार उकाशा बिन महसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास उस वक्त तक थी जब दौरे खिलाफत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु आया और उसमें मुर्तदीन के खिलाफ जब जंग की गई, उस जंग में उकाशा बिन महसन रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद होते हैं और उस वक्त तक ये तलवार उनके हाथ में थी। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्तूलीन के पास गए, सबको हुक्म दिया कि ये कुआं है गंगा कुआं, इस कुएं में तमाम लोगों को डाल दो, सबको घसीट घसीट कर उस कुएं में बदर के कुएं में डाल दिया गया, वो कुआं मौजूद है अभी भी, डाल दिया गया। जब उतबा बिन रबिया को डाला जा रहा था, आपकी निगाह पड़ी उतबा के बेटे हुज़ैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु पर, कहा अबू हुज़ैफा आपको नागवार गुजर रहा है, आपके दिल में तकलीफ हो रही है, सगा बाप था। अबू हुज़ैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा नहीं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे इसलिए तकलीफ नहीं हो रही है कि मेरा बाप मर गया, मेरे बाप को कत्ल कर दिया गया, इस बात से तकलीफ नहीं हो रही है, लेकिन मुझे तकलीफ इस बात पे हो रही है कि मेरा बाप एक चालाक आदमी था, एक शातिर आदमी था, एक होशियार था, सूझबूझ रखने वाला था, मेरी तवक्को ये थी कि मेरा बाप मुसलमान हो जाएगा अपने सूझबूझ की वजह से, इसलिए मुझे तकलीफ हुई कि वो इस्लाम की हालत में नहीं बल्कि कुफ्र की हालत में उनका इंतकाल हुआ। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्तूलीन को देखा वहां जंगे बदर में 14 मुसलमान शहीद हुए जिसमें 6 मुहाजिर थे और 8 अंसार, और काफिरों का बड़ा नुकसान हुआ, 70 काफिर जो रईस थे जो सरदार थे 70 कत्ल कर दिए गए और 70 को कैदी बना के रखा गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कुफार को उनकी लाशों को, पुकार उठे कि बिसाशीरतुन नबी लिनबीकुम, कहा तुम लोग अपने नबी के लिए कितने बुरे खानदान, कितने बुरे कबीला वाले थे, कितने बुरे लोग थे अपने नबी के साथ, तुम लोगों ने क्या क्या किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कातल तुमूनी वो नसरनी नास, तुम लोगों ने तो मुझे कत्ल किया, कताल किया, मुझसे लड़ाइयां लड़ी, लेकिन दूसरों ने मुझे पनाह दिया, दूसरों ने मुझे मेरी मदद की। कज़्ज़ब तुमूनी वसद्दकनी नास, तुम लोग अपने थे, मेरे घर वाले थे, मेरे कबीले के लोग थे, मेरे इलाके वाले थे, तुम लोगों ने मुझे झुठलाया, मेरी नहीं मानी, दूसरों ने मेरी तस्दीक की। अखरज तुमूनी वआवानी नास, तुम लोगों ने मुझे निकाला, मेरे घर से निकाला, मेरे शहर से निकाला, मेरे रिश्तेदारों से निकाला, लेकिन दूसरे लोगों ने मुझे पनाह दिया। हल वजदतुम मा वअदकुम रब्बुकुम हक्का, क्या तुम लोगों ने वो चीजें पा ली जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुमसे वादा किया था। फिर एक एक का नाम लेकर उसके बाप के नामों के साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया होते हैं, कहते हैं ए उमैया बिन खल्फ, ए हिशाम, ए अबू जहल बिन हिशाम,
ऐ उतबा बिन रबिया, ऐ शैबा बिन रबिया, ऐ वलीद बिन उतबा, सबका नाम ले लेके कहते हैं कि क्या तुम लोगों ने वैसा किया जैसा तुम्हारे अल्लाह ने तुम्हें बताया था। मैंने अपने रब को वैसा पाया जिस तरह से मेरे रब ने मुझसे वादा किया था। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु है, खड़े हैं साथ में, कहते हैं मा तुकल्लिमु बिही, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से क्या बात कर रहे हैं। मिनल अजसाद ला अरवाह फी, ऐसे जिस्मों से बात कर रहे हैं जिसके अंदर रूह नहीं है, जो बेजान है, आप इनसे क्या बातें कर रहे हैं। فقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفس محمد بيده, अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है, ऐ उमर ये तुम लोगों से ज्यादा सुनने वाले हैं। जितनी बातें मेरी ये लोग सुनते हैं तुम नहीं सुन सकते, बस फर्क इतना है कि तुम बोल सकते हो ये बोल नहीं सकते, कुव्वते गोयाई इनकी छिन गई है बस। मेरे मुहतरम भाइयों, ये जिल्लतनाक शिकस्त कुफार की हुई, मक्का वालों की हुई, किसी को हिम्मत ना हुई कि मक्का में भाग कर पनाह ले ले। छुप छुप के मक्का में दाखिल हो रहे थे अपनी खजालत, अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए। सबसे पहला शख्स मक्का में जो दाखिल हुआ, जिसने वाकिया बद्र उन लोगों को सुनाया, वो था हैसमान बिन अब्दुल्लाह अल खजाई। हैसमान जब पहुंचता है मक्का, काबा के पास खड़ा होता है और एक एक का नाम ले लेके बतलाता है कि हमारे जितने सरदार थे सब कत्ल कर दिए गए, मैंने अपनी आंखों से देखा है अबुल हकम बिन हिशाम को कत्ल होते हुए, मैंने अपनी आंखों से देखा है उमैया बिन खल्फ को कत्ल होते हुए, मैंने अपनी आंखों से देखा है उतबा बिन रबिया को कत्ल होते हुए, मैंने अपनी आंखों से देखा है शैबा बिन रबिया को कत्ल होते हुए, मैंने अपनी आंखों से देखा है वलीद बिन उतबा को कत्ल होते हुए। तमाम सरदारों के नाम बतलाए उसने। वहां पे सफवान बिन उमैया बैठा हुआ था हतीम के पास, कहता है ये शख्स पागल हो गया है, भला इससे पूछो कि सफवान बिन उमैया का क्या हुआ, मेरे बारे में पूछो, अगर वो पागल है तो अभी वो जुनून की हालत में पागलपंती में कुछ ना कुछ बतला देगा। कहता है कि उस सफवान बिन उमैया के बारे में क्या राय। कहा वो देखो सफवान तो वहां बैठा है, तुम लोग समझ रहे हो मैं पागल हूं, मैं पागल नहीं हूं, मेरा दिमाग है, मैं दिमाग मेरा चला नहीं है, सब लोग हमारी बुरी शिकस्त हुई है। मेरे भाइयों, मक्का वालों ने नौहा करने से मना कर दिया कि आज जो शिकस्त खाए हैं उनके घर वाले नौहा नहीं कर सकते, उनके घर वाले रो नहीं सकते। क्यों? क्योंकि अगर ये नौहा करेंगे, रोएंगे तो मुसलमान खुश होंगे, ये नहीं चाहते थे कि मुसलमानों को खुशी मिले। मेरे मुहतरम भाइयों, उधर मदीना में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो कासिद भेजे खुशखबरी का पैगाम लेकर, ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को और अब्दुल्लाह बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। मदीना के दोनों किनारे ये सहाबा जाते हैं मदीना और खुशखबरी सुनाते हैं। उधर मदीना में काफिरों और मुनाफिकों ने ये अफवाह फैला दी थी कि नऊज़ु बिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल हो चुका है, मुसलमानों की शिकस्त हो चुकी है। और जब हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उठनी कस्बा पे बैठ कर जाते हैं, तो मुनाफिक कहता है कि देखो नबी नहीं रहे, उनकी उठनी लेकर ज़ैद आया है, मैं इस शख्स को पहचानता हूँ और नबी की उठनी को पहचानता हूँ, ये देखो शिकस्त से हारा हुआ मरऊब है। मेरे भाइयों, ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि नहीं, तू गलत समझ रहा है, आज हमारी फतेह हुई है, आज हम माले गनीमत लेकर आ रहे हैं, हमारा काफिला रास्ते में है, हम लोग खुशखबरी देने के लिए आए हैं। मेरे भाइयों, ये खुशखबरी जब पहुंची उसी वक्त है उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि उसी वक्त हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तदफीन से फारिग हो रहे थे। उसी वक्त उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बीवी रुकैया का इंतकाल हुआ था, तदफीन हो रही थी जब ये खुशखबरी पहुंची। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, चूंकि रुकैया बीमार थी, इसके लिए
उसामा बिन जैद को और उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु को उनकी तीमारदारी के लिए छोड़ दिया था कि आप लोग यहाँ रहो, और माले गनीमत जब तकसीम हुआ तो उसमें उस्मान रदी अल्लाह तआला अन्हु का हिस्सा भी लगाया गया। मेरे भाइयों, उधर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिला लेके रवाना होते हैं, रास्ते में पहुंचते हैं, मुकामी सफरा पे पड़ाव डालते हैं, वहां पे सूरह अनफाल की आयत नाजिल होती है, वयसअलूनका अनिल अनफाल, अनफाल के बारे में, जो माले गनीमत है माले गनीमत के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन आयत नाजिल करता है कि ये माले गनीमत तुम्हें कैसे तकसीम करना है, पांचवा हिस्सा तुम्हारे लिए है, रसूल के लिए है, और बकिया तमाम मुसलमानों के लिए है। मेरे भाइयों, जब मुकामी सफरा पे पहुंचते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन कैदियों में एक कैदी था नजर बिन हारिस। आप जानते होंगे कि मक्की दौर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफें दी थी, और इस जंग में भी वो मुसलमानों के खिलाफ पर्चा लेके, काफिरों का पर्चा लेके लड़ रहा था। मेरे मोहतरम भाइयों, नजर बिन हारिस को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया हैदर अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को, इसका खात्मा कर दो। वहां पे उसको मार दिया गया। और आगे बढ़े, एक पहाड़ी आया, वहां पे उनके साथ था उकबा बिन अबी मुईद। ये वो शख्स था जिसने मक्की दौर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश की थी, और मारा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गले में फंदा डाल के खींचा था कि ना रहेगी बांस ना बजेगी बांसुरी। और तो भला हो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का, जिन्होंने आके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान बचाई थी। मेरे मोहतरम भाइयों, यहां पहुंचकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि इस शख्स को भी आखिरी अंजाम पे पहुंचा दो। मेरे भाइयों, उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी खुशी मदीना पहुंचते हैं। मदीना में आए, वहां पे एक इख्तलाफ और हो गया। इख्तलाफ ये हुआ कि कैदी थे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा तलब किया कि ऐ अबू बकर, आप बताओ इन कैदियों के साथ क्या सलूक किया जाए। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह के रसूल, ये हमारे चचेजाद भाई हैं, ये हमारे खलेरे भाई हैं, ये हमारे फेरे भाई हैं, हमारे खानदान वाले हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे कबीले वाले हैं, अल्लाह के रसूल इन्हें कत्ल मत कीजिए बल्कि इनसे फिदिया ले लीजिए, इससे मुसलमानों को तकवीयत मिलेगी। मेरे भाइयों, लोग मुसलमानों की तकवीयत सोचते थे। उसी जंगे बदर में मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु आगे चल रहे थे, उन्होंने देखा कि एक सहाबी, अंसारी सहाबी, उनके भाई अबू अजीज बिन उमैर अब्दरी, उसको पकड़ रखा है। उसको इशारा करते हैं मुसाब बिन उमैर रजी अल्लाह तआला अन्हु कि शुद्ध यदैक भी, ए मेरे भाई, इस आदमी का हाथ मजबूती से पकड़, इस आदमी के जरिया से अपने हाथ को मजबूत कर, फइन्ना उम्मुहु ज़ातु मताइन, क्योंकि इसकी माँ बहुत ज्यादा मालदार है, तुझे बहुत ज्यादा फिदिया देगी। वो आदमी पूछता है, उसका भाई उमर, मुसाब बिन उमर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु का भाई कहता है, वो मेरे भाई, सगे भाई, तेरे भाई के बारे में तेरी ये राय है? कहा, तू मेरा भाई नहीं है, ये मुसलमान मेरा भाई है, तू मेरा भाई नहीं है, और हाँ मेरी राय यही है। मेरे भाइयों, उस वक्त उसकी माँ ने 10,000 दिरहम देकर अपने बेटे को रिहा कराया था। जब ये फिदिया तकसीम कैदियों के बारी आई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा तलब किया, अबू बकर ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनको कत्ल मत करो, इनसे फिदिया ले लो। इनमें जो पढ़ा लिखा शख्स है, वो मदीना के बहुत से लोग अनपढ़ हैं, पढ़ना लिखना नहीं जानते हैं, उनमें से हर एक आदमी 10-10 आदमी को लिखा पढ़ा दे, 10-10 बच्चों को लिखा पढ़ा दे, यही इनका फिदिया होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ऐ इब्ने खत्ताब, ऐ उमर, तुम्हारी क्या राय है? उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह के रसूल, मेरी राय बिल्कुल अबू बकर की राय से मुख्तलिफ है, उनकी राय के बिल्कुल अपोजिट है। मैं चाहता हूं कि जो जिसका सगा हो उसको कत्ल करे, आप फला को, जो मेरा रिश्तेदार है, मेरे हवाले कर दीजिए, मैं उसकी गर्दन मारता हूं।
अकील बिन अबी तालिब को अली बिन अबी तालिब के हवाले कर दीजिए, अली उसकी गर्दन मार दें। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले उनका भाई है, उनको कर दीजिए, उनका गर्दन मार दें। सब लोग मेरे भाई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लेकिन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की राय पसंद की, और उधर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की राय पसंद की, क्योंकि उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु चाहते थे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को मालूम हो जाए कि मुशरिकों के लिए हमारे दिलों में कोई नरमी नहीं है। कहते हैं उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, कहते हैं सुबह सुबह मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो देखा दोनों साहिबान रो रहे हैं, ज़ारो कतार रो रहे हैं। मैंने पूछा कि आप अपने रोने की वजह बतलाएंगे, वल्लाह अगर इस रोने की वजह में मैं रो सकता हूं तो मैं फोन कर रोऊंगा, और मेरे आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मुझे कोई वजह भी नहीं मिली तो भी मैं रोऊंगा, इसलिए कि आप दोनों रो रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आए उमर तुम्हारी बात की मैंने मुखालफत की थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह आयत नाजिल की, तुम्हारे हक में आयत नाजिल की, और मुझे इन कैदियों पर जो अजाब है उस अजाब को इतने करीब से दिखाया गया जितना करीब ये दरख्त नजर आ रहा है उतने करीब से मैंने अजाब को देखा है। मेरे मुहतरम भाइयों, बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों के हक में फैसला कर दिया था फिदिया का, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यह भी तय किया था कि 3000 से कम किसी का फिदिया नहीं, 3000 4000 10000 तक एक आदमी का फिदिया था। मेरे मोहतरम भाइयों, इस तरह से जंगे बद्र वाकई हुआ और इस तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हिकमत अमली और अल्लाह रब्बुल आलमीन से लगाओ और अल्लाह रब्बुल आलमीन से नुसरत की दुआ को लेकर इस जंग में मुसलमानों की फतेह हुई। मेरे मोहतरम भाइयों, इंशाअल्लाह अगले खुतबा में यहाँ से आगे बात बढ़ाई जाएगी सिरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। मेरे मोहतरम भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये बहुत बड़ा एहसान है, बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें कहने की और आपको सुनने की तौफीक दे रहा है कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तैयबा सीरत तैयबा को सुन रहे हैं और जान रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे सुनने को हमारे कहने को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूलियत का दर्जा अता फरमाए। फिलहाल आलमीन जब तक हमें इस दुनिया में ज़िंदा रखे ईमान पर, जो हमारा ख़ात्मा हुई इस्लाम पर, इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स परेशान हाल है रब्बुल आलमीन उसकी परेशानी को दूर कर दे। इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स किसी भी किस्म की परेशानी में मुब्तला है रब्बुल आलमीन तो उस परेशानी को उससे दूर कर दे। इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स मोहताज है रब्बुल आलमीन उसकी मोहताजगी को दूर कर दे। इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स बीमार है रब्बुल आलमीन उसकी बीमारी को दूर कर दे। इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स बेरोजगार है रब्बुल आलमीन उसको रोजगार अता फरमा। इलाहल आलमीन हम में से जो शख्स मकरूज है रब्बुल आलमीन उसके कर्ज की अदायगी की तौफीक अता फरमा। इलाहल आलमीन हम गुनहगार है रब्बुल आलमीन, हम खताकार है, इलाहल आलमीन हमारे गुनाहों को हमारे खताओं को माफ़ कर दे। इलाहल आलमीन तेरे सिवा कोई नहीं है जो हमें माफ़ कर दे, तेरे सिवा कोई नहीं है रब्बुल आलमीन जहाँ से हम लौ लगाएं। इलाहल आलमीन हमें माफ़ कर दे। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वाकिमुस सलात।